सोचो अगर कोई इंसान मस्ती में अपनी छींक रोक ली तो उसके साथ क्या होगा। छींक 100 माइल पर आवर की स्पीड से निकलती है जिसमें लाखों के हिसाब से जर्म्स पार्टिकल्स होती है, लेकिन इसी रोकनी पर जिस्म के अंदर 39 kPa का प्रेशर बनता है जो एक आम छींक से 24 गुना ज्यादा है, जिसकी वजह से कान के टिश्यू फटने का रिस्क बहुत बढ़ जाता है। और डॉक्टर्स ने एक ऐसा केस भी पाया जिसमें छींक रोकने की वजह से गले का पिछला हिस्सा फट गया था। और सबसे खतरनाक बात के दबाव की वजह से दिमाग में खून की रग फट सकती है जिससे तुम्हारा बचपना बहुत ही रेयर होगा। क्या तुमने बचपन में कभी ये करने की कोशिश की और क्या हुआ था? कमेंट में जरूर बताओ।